हम लोग आपके लिए एक और वीडियो ले आए हैं जो है अनबॉक्सिंग के ऊपर। तो ये है 25 गिफ्ट के बॉक्सेस जो मुझे एक पड़ा है 2 रुपीज़ का, तो पूरे का दाम हुआ 50 रुपीज़। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं इस वाले बॉक्स से। तो लेट्स सी कि क्या मिलता है इसके अंदर। ये पूरा अच्छे से टेप से रैप्ड है। चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या मिलता है। ओह वाह, इसके अंदर ये देखिए लॉकेट्स निकले। ओ ये तो उलझा हुआ है। देखिए ये मुझे 4 लॉकेट्स इसके अंदर दिख रहे हैं अच्छे से। देखिए इसके अंदर 4 लॉकेट्स हैं और मैं इसको बाद में सुलझा दूंगा। और उसके बाद ये है नेक्स्ट बॉक्स। तो इसको भी ओपन कर लेते हैं। लेट्स सी इसके अंदर क्या है। ओह वाह, इसके अंदर हम लोग को कुछ और मिला है। ओह देखिए इसके अंदर रिंग निकला है जो 2 रुपए के हिसाब से बहुत अच्छा है, क्योंकि इसके अंदर डायमंड्स भी लगे हैं जो नकली हैं। तो लेट्स ओपन नेक्स्ट बॉक्स। तो दूसरा बॉक्स लेट्स ओपन। देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। ओह वाह, इसके अंदर एक लॉकेट निकला और ये एक टॉफ़ी है जो मैंने टेस्ट करके देखता हूँ मैं। ये थोड़ा खट्टा मीठा इमली का टॉफ़ी जैसा लग रहा है। तो फिर नेक्स्ट है ये है कुछ बहुत तेज़ आवाज़ कर रहा है। तो लेट्स ओपन इट। ओ भाई, इसके अंदर देखिए कितने सारे रिंग निकले। एक ये डिज़ाइन का है, एक ये डिज़ाइन का है। ये डिज़ाइन हमारा पहले भी निकल चुका है लेकिन इसमें डायमंड्स नहीं निकले। तो और ये आखिरी ये डिज़ाइन का है। तो नेक्स्ट ओपन करते हैं। तो फिर ये है 5th बॉक्स। तो इसको भी ओपन कर ही लेते हैं। ये बहुत अच्छे से टेप से रैप्ड है। ओ भाई, इसके अंदर मुझे लॉकेट दिख रहा है। जी हाँ, तो इसके अंदर भी एक लॉकेट है ब्लैक कलर का और वही टॉफ़ी। तो नेक्स्ट ओपन करते हैं बॉक्स। अरे तो नेक्स्ट बॉक्स है, इसके अंदर 2 लॉकेट्स निकले और एक टॉफ़ी। भाई लॉकेट्स बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं। चलिए नेक्स्ट ओपन करते हैं।